नमस्कार, आप देख रहे हैं साइको सॉल्यूशन विद डॉक्टर अनुज रस्तोगी एंड डॉक्टर कशिका जैन और मैं हूं आपके साथ प्रीति। सबसे पहले मैं आप दोनों का स्वागत करना चाहूंगी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में। इसके बाद मैं आपको बताना चाहूंगी कि आज का जो हमारा ये कार्यक्रम है वो हम इसलिए लेकर आए हैं क्योंकि सर्दियां जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं और कहीं ना कहीं बच्चे जो हैं वो खांसी और जुकाम की समस्या से जूझते हैं। ऐसे में पेरेंट्स के मन में और दादा दादी के मन में एक मिथ होता है कि क्या ब्रांडी से कफ एंड कोल्ड को दूर किया जा सकता है या फिर नहीं। सर, सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगी कि ये जो है पुरानी बात चली आई है कि अगर बच्चे को ब्रांडी पिलाई तो उसकी खांसी और जुकाम जो है वो कम हो जाएगा। क्या ये मिथ है या फिर ये सच्चाई है? देखिए, पार्टली ठीक है क्योंकि बच्चा ब्रांडी पी के सो जाएगा तो कम खांसेगा। जनरली बच्चे रात में ज्यादा खांसते हैं तो पेरेंट्स बहुत दुखी होते हैं उससे कि बच्चे को खांसी हो रही है, सो नहीं पा रहा है, उठ गया। तो इसलिए पार्टली वो ठीक है कि उससे वो नशे में हो जाता है ब्रांडी से और सो जाता है। लेकिन इसमें दो तीन मुख्य बातें। पहले भी आपने कहा जाड़ों में खांसी जुकाम, ये एक बड़ा मिथ है। जाड़ों में खांसी जुकाम, गर्मियों में नहीं होता क्या खांसी जुकाम? गर्मियों में भी होता है। गर्मियों में भी होता है। तो उस समय तो आप स्वेटर नहीं पहनाते, टोपी नहीं लगाते, मोजे नहीं पहनाते, तब तो नहीं कहते ना ठंड लग गई। और जाड़ों में जब ये होता है तो आपको लगता है ठंड लग गई जी, एंड आप वो फिर ठंड भगाने के लिए तमाम वो प्रयास करते हैं जो कि प्रासंगिक नहीं है। ये सब वायरल इन्फेक्शंस हैं। जाड़ों में ज्यादा फैलते हैं क्योंकि जाड़ों में हम घर से बाहर कम निकलते हैं और सब लोग एक संगठित होकर रहते हैं, एक साथ होकर रहते हैं। जैसे एक ही कमरे में बैठ गए, एक रजाई में बैठ गए, बच्चे को अपनी गोदी में रखा, उसे उतारा नहीं, तो एक से दूसरे में इन्फेक्शन ट्रांसफर हो जाते हैं। क्योंकि एयरबॉर्न मतलब आप ऐसे खांस के देखिए शीशे पे तो आपको पता चलेगा क्या क्या निकलता है। वो सब बच्चे के पास भी जाता है और बच्चे की जो इम्यूनिटी है वो बहुत कम होती इमेच्योर होती है उम्र की वजह से, तो वो जल्दी इस खांसी जुकाम को कैच कर लेता है। तो पहली चीज तो ये वायरल इन्फेक्शन है। 90% से भी ज्यादा केसेस में ये वायरल इन्फेक्शन है। इसमें एंटीबायोटिक या इंजेक्शन कोई फायदा नहीं करता। इवन लोग नेबुलाइजर देते हैं तो हर खांसी में नेबुलाइजर भी नहीं फायदा करता। ये डॉक्टर अपने विवेक से निर्णय लेगा कि इसमें नेबुलाइजर दें या ना दें। दूसरा, जो ये की एंजाइटी और ये फियर, जब भी बच्चा खांसने लगता है तो मैं नहीं समझ पाता हूं। मैं बहुत पेरेंट्स से पूछता भी हूं, भाई डर क्यों रहे हो जी? जब आपने एक क्वालिफाइड डॉक्टर से चेकअप करा लिया, उन्होंने देख लिया कि भाई इसमें चलो खांसी तो है, कोई हार्ट में या लंग में कोई ऐसा इशू नहीं है। परंतु ये सब बातें ना हमारे समाज में बहुत शुरू से फैली आई हैं। जिस समय डायग्नोस्टिक जो एबिलिटी थी वो इतनी ज्यादा नहीं थी। हो सकता है उस समय एक्सरे भी नहीं होता हो और कुछ बच्चे तेज सांस लेते लेते ना बच पाते हों। अब एक्सरे भी हो गया है, ब्लड टेस्ट भी है, तो हम सारे खांसी वाले बच्चों को तो एक्सरे या ब्लड टेस्ट नहीं कराते। कुछ केसेस में सिलेक्टिवली डॉक्टर उसके एक्सरे या कभी कभी इको भी कराते हैं, हार्ट की जांच भी कराते हैं। तो ये मतलब इसका अभिप्राय ये है कि बच्चे को जब खांसी हो तो आप दवाई से ज्यादा उसके चेकअप पे स्ट्रेस करें कि आप डॉक्टर को जाके चेक करा लें कि भाई इसको कोई सीरियस बात तो नहीं है। और डॉक्टर अगर आपके कह रहे हैं कि सीरियस बात नहीं है तो फिर आप थोड़ा पेशेंस रखें, क्योंकि एक खांसी 1 हफ्ता से लेके 4 हफ्ता तक भी ले जाएगी। और जितना मैंने देखा जो पेरेंट्स खांसी की दवाई ज्यादा देते हैं उनके बच्चे ज्यादा खांसते हैं और उनमें खांसी की दवाइयों की कॉम्प्लिकेशन या जो उनके कल्चरल तरीके हैं ट्रीट करने के, जैसे कि दीमक का तेल लगा देते हैं कुछ लोग, और मैंने दीमक के तेल से पॉइजनिंग तक देखी है। मतलब बच्चों को मुझे एडमिट करना पड़ा, या कफ सिरप ज्यादा पिला दिया तो उसकी पॉइजनिंग हो गई, तो उसकी वजह से वेंटिलेट भी करना पड़ा। तो ऐसी ब्रांडी है। अगर आप ब्रांडी को समझने की कोशिश करो तो ब्रांडी कोई दवाई नहीं है। ब्रांडी एक आफ्टर डिनर एक अल्कोहलिक बिवरेज है, ड्रिंक है, जो खाना खाने के बाद विदेशों के अंदर लोग लेते हैं। और बहुत ही फेमस ब्रांड है कॉग्नेक के नाम से, जो फ्रांस के अंदर एक कॉग्नेक जगह थी, वहां से वो बनी थी। अगर आप हिस्ट्री पे जाएं तो विस्की और ब्रांडी में दोनों में क्या फर्क है? जो विस्की है वो ग्रेन से बनती है, बार्ले से, राई से, और जो ब्रांडी है वो डिस्टिल्ड वाइन है, वो फ्रूट से बनती है बस। अदरवाइज अगर देखा जाए तो ब्रांडी का जो कंटेंट है अल्कोहल का वो 35 to 65% है, जो कि विस्की के कंटेंट से ज्यादा है। ऑल्दो ये कंट्री वाइज सबका अलग अलग है। कंट्री ने जितना अलाउ कर रखा है कि ब्रांडी में इतने % अल्कोहल होगा या विस्की में इतने % अल्कोहल होगा, वो उस हिसाब से।
और अल्कोहल को किसी भी तरीके से खासकर बच्चों के लिए सेफ नहीं माना जा सकता। बड़ों के लिए भी सेफ नहीं है, लेकिन फिर उसको एक मेडिसिन के तौर पर इस्तेमाल कर लिया जाता है। आई एम कमिंग टू दैट पॉइंट। अब देखिए, जो प्रेग्नेंट लेडीज शराब पीती हैं या अल्कोहल पीती हैं, चाहे वो ब्रांडी की फॉर्म में चाहे विस्की की फॉर्म में, उनके बच्चे ग्रोथ में छोटे रह जाते हैं। एक नोन एंटाइटी है जो विदेशों में ज्यादा कॉमन है, क्योंकि वहां लेडीज ज्यादा शराब पीती हैं, फीटल अल्कोहल सिंड्रोम कहते हैं उसको। तो वो एक मैच्योर होते हुए बच्चे को, उसके जो ब्रेन सेल्स को सुस्त कर देती है और छोटा कर देती है, उनका डेवलपमेंट खराब हो जाता है। तो ये इतना सेंसिटिव इशू है अल्कोहल का। अच्छा, आप छोटे बच्चे में जब वो खासकर 6 महीने से नीचे का है, वो लोग ज्यादा खांसते हैं और वो रोने भी लगते हैं खांसते खांसते, तो उन बच्चों को अगर आपने ब्रांडी दी तो हो सकता है वो बच्चा सो जाए। और अगर वो बच्चा नहीं सोया और आपने और ज्यादा, क्या होता है जब बच्चा खांसता रहेगा तो माँ को लगेगा कि मैं किस तरह से आराम दूं, मैं और ब्रांडी दे दूं, तो वो ब्रांडी उसके लिए पॉइजनिंग भी कर सकती है। अल्कोहल के बाद मैंने कभी कभी बच्चे देखे जिनकी शुगर लो हो जाती है या तो बिल्कुल गुमसुम होके आते हैं और उनके पेरेंट्स डर के मारे बताते नहीं उन्होंने उसको क्या पिलाया था, क्या लगाया था, क्योंकि माँ ये सोचती है अगर इसे कुछ हो गया तो सारी की सारा ब्लेम मेरे ऊपर आएगा, तो वो इस बात को हाइड करते हैं। और जब बच्चा ठीक हो जाता है तो कभी कभी वो बता देते हैं कि हमने ये ब्रांडी पिलाई थी या कुछ और करा था। तो देखिए, मैंने तो नहीं देखा कोई भी डॉक्टर ब्रांडी रिकमेंड करते हैं, और डॉक्टर्स ब्रांडी जरूर, कुछ ब्रांडीज का नाम है, बट वो है अल्कोहल ही। 35 से 65% अल्कोहल है उसके अंदर। और सिर्फ जितना मेरी समझ है कि उसका खांसी पे डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोई खास अगर इफेक्ट है तो वो सेडेशन का है, कि उससे बच्चा सो जाता है। सिर्फ यही होता है कि अल्कोहल के बाद जो है बच्चा नशा थोड़ा सा हो जाता है और वो सो जाता है तो थोड़ा खांसी कम हो जाती है, ऐसा मुझे लगता है। बट अदरवाइज अगर देखिए, आपको जो सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है बच्चे को भाप देना, स्टीम देना और कपड़े खुले रखने। जितना बच्चा रोएगा उसे उस खांसी के ट्रिगर्स और उतने ज्यादा हो जाएंगे। बट होता उल्टा है, जैसे पेरेंट्स मेरे पास लाते हैं, अभी तो ठंड भी प्रॉपर क्या नॉर्थ इंडिया में इधर की तरफ आई नहीं है, बट वो 4-4 लेयर, आज पहला दिन है जब थोड़ी ठंड महसूस हो रही है, मैंने भी स्वेटर पहना है, तो 4-4 लेयर बच्चों को पहना के लाते हैं, टोपी लगा देंगे और रोता हुआ बच्चा वो मचल रहा होगा, बहुत ज्यादा इरिटेट भी हो जाएगा उतनी टाइट क्लोथ से, उनके हाथ ऐसे होंगे, नीचे नहीं जा रहे होंगे, और वो बस खांसी के डर से वो सब कुछ कर देंगे, नहलाएंगे नहीं बच्चे को। मतलब ये उनके दिमाग में बैठा हुआ, ठंड लग गई, एंड दे हैव देयर बिलीव्स। कोई कुछ कर रहा है, कोई विक्स पैर पे रगड़ रहा है। इवन विक्स भी मैं आपको बता दूं, बेबी विक्स इज डिफरेंट एंड नॉर्मल विक्स इज डिफरेंट। जो विक्स अगर हम बॉडी पे लगाते हैं वो भी पॉइजनिंग कर सकता है बच्चे को। तो वो क्योंकि बच्चों की स्किन अगर आप देखें तो 1 किलो वेट पे और 1 किलो वेट बड़े आदमी का देखें तो स्किन 3 टाइम्स है। तो कोई भी दवाई जो आप उनके शरीर पे बिना सोचे समझे पोतते हैं वो उसके अंदर पॉइजनिंग करती है। तो इट इज नॉट एडवाइजेबल। तो देखिए पेरेंट्स, ये यहाँ पर थोड़ा सा आपको अवेयर होने की जरूरत है, क्योंकि ब्रांडी जो है वो आपके बच्चे की सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकती है। अगर बच्चे को खांसी है, जुकाम है, तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए और उसके बाद ही कोई और कदम उठाइए। मैम, आपसे जानना चाहूंगी, क्योंकि ये मिथ है, अब बच्चे को खांसी हो गई तो दादी क्या बोलेंगी कि बच्चे को आप ब्रांडी पिला दीजिए। तो इस तरीके के जो बिलीव्स हैं वो कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली हमारे माइंड्स में चलते आ रहे हैं, तो क्या हमें उन पर विश्वास करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उनको फॉलो करना चाहिए या नहीं? देखिए, सारे बिलीव्स तो राइट नहीं होते हैं हमारे। अगर हम ये समझ जाएं कि हमारा माइंड बिलीफ बनाता कैसे है और किन बिलीव्स को हमें रिलाई करना चाहिए और उनको फॉलो करना चाहिए, या किन को समय के साथ हमें बदल देना चाहिए। हमारा माइंड क्या है, एक्सपीरियंस के बेसिस पर बिलीफ बनाता है। सपोज कभी किसी ने कोई चीज ट्राई की और उससे फायदा हो गया, तो उसको ये एक्सपीरियंस हुआ कि हाँ, ये चीज काम करती है। अब वो ये नहीं देखता कि इसमें और भी फैक्टर्स रहे होंगे। उसे लगता है कि सिर्फ मैंने ये खाया या ये पिया या ऐसा करा तो मेरा इस वजह से रिकवरी हो गई है, और वो अपना एक बिलीफ बना लेता है और वो अपने तक नहीं रखते हैं, वो उसको बहुत लोगों तक पास करते हैं, रेफर करते हैं। तो एक्सपीरियंस के बेसिस पर भी बिलीफ बनाता है इंसान, और रेफरेंस के बेसिस पर भी, कि जैसे आस पड़ोस से या किसी से बड़े से सलाह ले लिया या कहीं पढ़ लिया है, इंटरनेट पे पढ़ लिया है, तो उससे भी हम अपने बिलीफ्स फॉर्म करते हैं और उन बिलीफ्स को भी हम सच मान के अप्लाई करना शुरू कर देते हैं, बिना ये देखे जाने कि ये जो वीडियो हम देख रहे हैं या जो हम पढ़ रहे हैं या किसी ने बताया है उसमें कितनी सच्चाई है, और हम उसको एकदम से अप्लाई करना शुरू। दूसरा ये है कि हम अपनी इंटरप्रिटेशन, इंटेलेक्ट भी यूज करते हैं, अपना बुद्धि यूज करके कि ऐसा है। पर यहाँ
यहाँ पर मैं बताना चाहूंगी कि सारे बिलीफ्स आपके राइट नहीं होते हैं और आपको बिना डॉक्टर से सलाह लिए किसी भी ऐसे बिलीफ को बच्चे पे एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए। पहले क्या था, इतना हर चीज को साइंटिफिकली या लॉजिकली नहीं समझाया जाता था, इतनी सुविधाएं नहीं थी या इतना अवेयर नहीं थे लोग, लेकिन अब ऐसा नहीं रहा है, अब अवेयरनेस बढ़ रही है। तो कुछ जो बिलीफ्स पहले से चले आ रहे हैं, वो मैं ये नहीं कहूंगी कि पूरी तरह से सारे बिलीव्स गलत हैं, बट यस उसमें मेजॉरिटी आप देखेंगे तो इतना फायदा नहीं करते जितना नुकसान करते हैं। तो आप कोई भी घरेलू नुस्खा या ब्रांडी की अगर हम बात करें, अगर आप अपना रहे हैं तो कम से कम किसी ऐसे इंसान से तो सलाह ले लीजिए, कंसल्ट कर लीजिए, क्योंकि कोई चीज क्या है, जैसे ब्रांडी की अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो उसकी भी एक डोज होती है। आपने पूरा बच्चे को चम्मच भर के पिला दी, या कितना डोज देना है, कि वो चलो मान भी लिया कि अगर फायदा करती है आपके बिलीफ के अकॉर्डिंग, बट कितना देना है ये तो आप पूछेंगे ना किसी से। ऐसा तो नहीं है ना आप कितना भी दे देंगे किसी इंसान को। या और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे सर भी कह रहे थे कि कफ एंड कोल्ड केवल सर्दियों में नहीं होता, वो गर्मियों में भी होता है। तो हमें हर चीज को ना यहाँ पर क्लियरिटी से समझना होगा कि किस चीज के पीछे क्या लॉजिक है। ये नहीं है कि बस एक बिलीफ जो बनाया है वो सास ने बहू को दिया, बहू ने आगे पास किया और आगे किसी ने ये भी देखने की कोशिश नहीं की कि उसमें कितनी सच्चाई थी। बिल्कुल, और उसका इम्पैक्ट क्या था। तो कई बार आप फायदा की सोचते हैं बल्कि वो नुकसान हो जाता है। और छोटे बच्चों के साथ तो खासतौर से जैसे ब्रेन की प्रोसेसिंग उससे स्लो हो जाती है। आप उसको कितना नशा दे रहे हैं, 35 to 65% अल्कोहल कंटेंट है उसमें, तो इससे ब्रेन की प्रोसेसिंग स्लो होती है। जब भी हम कभी किसी भी स्ट्रेस टेंशन में होते हैं तो एकदम से वो ऐसे हैप्पी हार्मोन्स को ट्रिगर कर देता है जरूरत से ज्यादा, जो हम उस सिचुएशन से आउट होकर डिस्कनेक्टेड सब होते हैं और नशे में सो जाते हैं, भूल जाते हैं। अब एक छोटे बच्चे पे देखिए कितना इफेक्ट आएगा उस चीज का। तो आपको हर चीज के नुकसान फायदे दोनों सोच लेना चाहिए, लॉजिकली थोड़ा सोचना चाहिए किसी भी चीज को अपनाने से पहले। और पुराने बिलीफ्स को सर्टेनली मैं स्ट्रांगली मतलब कहना चाहूंगी कि आपको रिप्लेस करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि बिलीफ्स फैक्ट्स नहीं होते हैं। जरूरी नहीं है जिन चीजों पर मैं बिलीव करती हूँ वो सारे सही हो और सभी के लिए सही हो। तो ये देख लीजिए कि दूसरे का जो बिलीफ है वो मेरे लिए फिट बैठेगा नहीं बैठेगा, ये ऐसी नकल हो जाएगी जिसमें अकल नहीं लड़ाते हैं आप। तो नकल भी अगर करनी है कहीं से रेफरेंस के बेसिस पर तो अकल से कीजिए। तो ये तरीका है। बिल्कुल। तो देखिए बिलीव्स हैं हमारे जिनको हम फॉलो कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैम ने कहा कि आपको देखना होगा कि वो आपके लिए फायदेमंद है या फिर नहीं। ऐसा हो सकता है कि आप बिलीव की वजह से आप अपने बच्चे को किसी तरीके से हार्म कर दें। सर आपसे जानना चाहूंगी कि जैसे कुछ लोग ब्रांडी में हनी मिला के बच्चों को देते हैं कफ में, आप क्योंकि कह रहे हैं कि बच्चों को ब्रांडी अल्कोहल जैसी कोई चीज नहीं देनी चाहिए, और अगर बच्चे को बाई चांसली खांसी हो जाती है तो होम रेमेडी के तौर पर ब्रांडी का इस्तेमाल किया जाता है। क्या कोई और ऐसी होम रेमेडी है कि पेरेंट्स उसको इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए ब्रांडी के बारे में तो मैं कोई बहुत श्योर नहीं हूँ, ना तो हमारी किताब में कहीं ब्रांडी लिखा है और ना ही हमारे टीचर्स ने जो मेरे गुरु रहे हैं उन्होंने कभी हमें बताया कि ब्रांडी से फायदा होगा। हाँ, हनी से कहते हैं फायदा होगा, और वो जो हमारी बुक्स हैं उसमें भी रिसर्च प्रमोट करती है, बट शहद 1 साल से नीचे के बच्चे को नहीं देना चाहिए, क्योंकि एक बॉटुलिज्म नाम की बीमारी हो जाती है, तो 1 साल से नीचे वो रिकमेंडेड नहीं है। बट जनरली अगर बच्चा खांस रहा है और 1 साल से बड़ा है तो आप 2 चम्मच शहद उसे रात में पिला सकते हैं। या क्योंकि अगर बच्चा एक्सप्रेस कर सकता है, बताता मेरे गले में बहुत दर्द है, तो आप उसे 1 चम्मच रबड़ी दिन में 3-4 बार भी खिला सकते हैं, जिससे उसके गले में थोड़ी तरावट आ जाए। और ऐसे बच्चों को हाइड्रेटेड रखें, मतलब पानी पिलाते रहें तो गले में खुश्की नहीं आएगी, नाक बंद ना हो। इन चीजों पे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। नाक के अंदर ड्रॉप डालते रहें, नमक के पानी की ड्रॉप 1 गिलास पानी में 1/4 चम्मच नमक डाल के बन जाती है, या नेजो क्लियर या और बहुत नामों से आती है, वो आप डाल सकते हैं। आप अपने बच्चे की नाक खुली रखें। अगर विक्स लगाना भी है तो विक्स अपने हाथ पे लगा के उसे सुंघा दें, तो उसमें मेंथॉल होता है, थोड़ा नाक खुल जाएगी, बच्चा बेटर फील करेगा। बच्चे की स्किन पे ना लगाएं। तो ये छोटी छोटी चीजें जो आप कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं या आप दूध में हल्दी डाल के दे सकते हैं, ये टाइम टेस्टेड है। हल्दी सबको पता है आज भी एंटीऑक्सीडेंट मानी जाती है, और आप दूध में हल्दी दे दीजिए। थोड़ा अदरक डाल सकते हैं अगर बच्चा ले सकता है, अदरक का भी बेनिफिट बोलते हैं है। तो ऐसा नहीं, खांसी में बहुत सारी चीजें फायदा करती हैं। और एक मैंने बड़ा यूनिक तरीका लोगों को बताता हूँ कि जैसे जाड़ों में ही अगर आपको ज्यादा अप्रीहेंशन है तो भाप देने का सबसे अच्छा तरीका ही गीजर का नल खोल दें बाथरूम में जाके। बाथरूम क्योंकि जनरली छोटा होता है तो उसमें भाप जल्दी भर जाती है, और बच्चे को लेके खड़े हो जाए तो वो स्टीम बहुत सूट करती है। और कई बार क्या हो सकता है कि रात को 12 बजे के बाद बच्चे ज्यादा खांसना या रोना शुरू कर देते हैं, तो आप बच्चे को
मुंह खोल के और उसको ढक के सड़क पे घूमने निकल जाए, आप देखेंगे उसे फौरन आराम मिल जाता है। क्योंकि जो वायुमंडल में कोल्ड मिस्ट होती है, जो ठंडी भाप होती है, वो भी बच्चे की सांस की नलियों को, उसकी इरिटेशन को कम करती है। ऐसा अक्सर होता है जब पेरेंट्स, बच्चा बहुत परेशान हो रहा होता है तो रात में डॉक्टर को ढूंढने निकलते हैं, क्योंकि बच्चा कॉन्टिन्यूसली बहुत ज्यादा रो रहा होता है या खांस रहा होता है, तो वो जब तक डॉक्टर के पास पहुंचते हैं या नर्सिंग होम तक पहुंचते हैं, इमरजेंसी तक पहुंचते हैं, तो बच्चे को आराम आ गया होता है और वो बच्चा सो जाता है। मगर वो ये कोरिलेट नहीं कर पाते कि क्यों ऐसा चुप हो गया है, क्यों बाहर निकल के चुप हो गया। बट कहीं ना कहीं पेरेंट्स को लगता है कि बच्चा रोते रोते थक गया और इसीलिए सो गया, वो ऐसा सोचते हैं। बट अच्छी बात ये होगी पेरेंट्स की कि दो चीजों को ध्यान से समझें कि वायरल इन्फेक्शन क्या होता है और ये कैसे स्प्रेड होता है। अगर पेरेंट्स ये समझने लगे, हमारे जो हिंदुस्तानी पेरेंट्स हैं, तो बच्चों को बहुत कम दवाइयों से बहुत जल्दी सही करा जा सकता है और उन्हें दवाइयों के या इस तरह के जो कल्चरल बिलीफ्स हैं उनसे होने वाले नुकसानों से बच्चों को बचाया जा सकता है। क्योंकि होता क्या है, जब आप डेस्परेट हो जाते हो, जैसे आपका कुछ चीज नहीं मिली तो आप और तेजी से हाथ पैर मारने लगते हो, तो आपको पता चला कि उसको ज्यादा परेशानी हो रही है, आपने कहा थोड़ी दवाई और दे दे, थोड़ी और दे दे, तो दैट कैन लीड टू इंटॉक्सिकेशन। तो पेरेंट्स को ना, अगर अपने डॉक्टर से जाके एक पॉजिटिव साइड पे अपना नॉलेज शेयर करने की जगह उसकी नॉलेज को ग्रहण करें, क्योंकि वो रात दिन यही काम करता है। उससे पूछे भाई वायरल इन्फेक्शन क्या होता है, कैसे स्प्रेड होता है, मैं आगे इसको कैसे रोक सकता हूँ, और अभी मेरे बच्चे को इतनी खांसी है तो क्या मुझे करना चाहिए। बट सिर्फ सेटिस्फाई होने के लिए इंजेक्शन लगवाना बच्चे को या नेबुलाइजर देना कोई फायदा नहीं करता। नेबुलाइजर सिर्फ उन बच्चों को फायदा करेगा जिनको सांस की एलर्जी है या जिनको ब्रोंकोस्पाज्म हो रहा है। ये नहीं कि जिसको भी खांसी हो रही है उसी नेबुलाइजर देना शुरू कर दिया। तो ऐसे बहुत सारे मिथ हैं जो मैं तो चाहता हूँ लोगों के टूटे, समझें, और हमारा जो ट्रीटमेंट का तरीका थोड़ा वेस्टर्नाइज हो जाए। वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर कोल्ड वेपोराइजर्स होते हैं, कोल्ड वेपोराइजर, जबकि वेस्टर्न कंट्री ज्यादातर ठंडे, वहां गर्मी तो है नहीं, तो वो लोग कोल्ड वेपोराइजर, कोल्ड मतलब ठंडा वेपोराइजर यूज करते हैं, जिससे बच्चों की खांसी को बहुत आराम मिलता है और बगल में चला देते हैं। और जो हमारे यहाँ स्टीम देने का तरीका है, वो एक प्लेट वाला स्टीमर ले लेते हैं और जिसका टेम्परेचर कोई कंट्रोल नहीं रहता, उससे भाप देना बहुत रिस्की है। आप उसे चला के उसकी भाप देंगे तो उससे टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है और बच्चा जल भी सकता है। और ऐसा कोई अपवाद नहीं है, महीने में 1-2 बच्चे जल के भी आते हैं स्टीम की वजह से। बच्चे ने उस गर्म पानी में हाथ मार दिया या उसे जब शील्ड करा गया, उसे कवर करा गया शॉल से या चादर से, तो बच्चे का टेम्परेचर बहुत बढ़ गया और उसका मुंह झुलस गया या उसका हाथ पैर, नहीं दूर से भी ना भाप जब बहुत तेज गर्म हो जाती है तो जला सकती है, तो बच्चों को जला भी देती है। तो ये भी मैंने तो एक लीफलेट बनाई हुई है बच्चे को भाप कैसे दें। बट ऐसे ना सब कुछ थोड़ा सोच समझ के ही करना चाहिए। देखिए बच्चे जो हैं वो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और उनको केयर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे कि सर ने बताया कि आपको स्टीम देते हुए भी ध्यान रखना होगा, और उसके साथ ही बच्चे को अगर आप विक्स लगाते हैं अगर, तो आज से उसको लगाना बंद कर दीजिए। अगर आप वास्तव में बच्चे को विक्स से आराम दिलाना चाहते हैं तो अपने हाथ पर उसको लगाइए और वो थोड़ा सा बच्चे को सुंघा दीजिए, तो उसको वही रेस्ट मिलेगा जो कि बच्चे को बॉडी पर लगाने से आप सोचते हैं कि बच्चे को मिलता होगा। 1-2 बातें और मैं बताना चाहूंगा, जैसे कि दूध बंद कर देंगे खांसी में। अब दूध देखिए, लिक्विड डाइट लेके आपको खांसी और लिक्विड डाइट लेंगे तो जल्दी उल्टी कर देंगे। तो अगर बच्चे को खांसी बहुत हो रही है तो दूध या दलिया या जो भी लिक्विड डाइट दे रहे हैं आप थोड़ा उसे देने के बाद थोड़ी देर बैठा के रखें, आधा-पौना घंटा, या उसे दूध देते ही सुलाए ना, तो उसके उल्टी के चांस कम हो जाएंगे। अब होता क्या है, उल्टी में थोड़ा म्यूकस बाहर आएगा तो सोचेंगे दूध से बलगम बन गया जी। अब ये मिथ जो है सालों से चले आ रहे हैं, मैं देखता हूँ आज भी, 20 साल पहले भी लोग मुझसे यही पूछते थे और आज भी यही पूछते हैं। और मैं सोचता हूँ कि मैं इतने दिन से समझा रहा हूँ और ये मेरे पास इतने दिन से आ रही नहीं, क्यों नहीं समझ में आ रही है बात। दही नहीं खिलाएंगे, संतरा नहीं खिलाएंगे, केला नहीं खिलाएंगे, चावल नहीं खिलाएंगे, मतलब खांसी ना हो गई जैसे कोई भूकंप आ गया। बच्चे की बहुत सारी चीजें जो उसकी फेवरेट भी हैं वो भी बंद कर दी जाती है। अब मैं पेरेंट्स को समझाता हूँ ना, बच्चों की बीमारी है खांसी होना, बड़ों को साल में 2 बार होगी, 6-7-8 बार होगी, इसे नहीं रोक सकते आप। दैट इज हाउ दे आर डेवलपिंग। उनकी सांस की नलियां छोटी हैं, फेफड़ा कमजोर है, छोटा है,
बट ब्लाइंडली मत ट्रीट करिए इसको, जाइए अपने डॉक्टर को दिखाइए, जिन भी डॉक्टर पे आप चाहते हैं, जिन पे ट्रस्ट करते हैं उनसे दिखाइए। और बच्चों को लेके ट्रीटमेंट से ज्यादा चेकअप इम्पोर्टेंट है। इनमें से कुछ बच्चों में कुछ कमियां निकल जाएंगी जो शायद पहले सरफेस नहीं हुई थी। अब जैसे बहुत सारे बच्चों के हार्ट में प्रॉब्लम होती है जो जन्म पे होते ही पता नहीं चलती, चाहे कितनी अच्छे डॉक्टर ने देखा हो, जो बाद में जाके पता चल गया। ऐसे बहुत सारे हार्ट डिसऑर्डर हैं जो बाद में मैनिफेस्ट होते हैं। तो इस तरह से आपको अपने डॉक्टर को दिखा के और थोड़ा कूल शांत, जब बीमार हुआ है ना, बीमार हुआ है ना, तो वो डिजिटल तरह से नहीं होगा। ये इमरान खान की बॉल नहीं है कि इसने कपिल देव ने उस पर छक्के मार दिए, 6 छक्के मार दिए और गेम का सीन ही चेंज हो गया। तो देयर इज नो दैट सॉर्ट ऑफ थिंग कि कोई इंजेक्शन लगा देगा और कोई बहुत हैवी एंटीबायोटिक दे देगा। अक्सर मुझ पे फोन आते, डॉक्टर साहब ने एंटीबायोटिक तो लिखी नहीं, से आराम कैसे आएगा? मैंने एंटीबायोटिक और दे दो एक नई चीज शुरू हो जाएगी, फिर तुम ये कहोगी कि उसका जो बलगम है वो पतला होकर निकलना और शुरू हो जाएंगे। वही ना, पेरेंट्स उस चीज को नहीं समझते। हाँ, उनको लगता है कि बच्चे को एकदम से आराम हो जाए और वो उसी चीज को लेकर बैठे। काश ऐसा होता, बट इतनी जल्दी आराम देना बहुत असंभव है, इतनी जल्दी आराम नहीं हो सकता। देखिए पेरेंट्स, आपको समझना होगा, सर बहुत टाइम से आपको ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि सिर्फ मेडिसिन ही इलाज नहीं है। थोड़ा सा टाइम आपको उनको देना होगा और बच्चे जो हैं वो सही हो जाएंगे, उनको थोड़ा टाइम दीजिए। नहीं, मैं बोलता हूँ बार बार कि जैसे डॉक्टर के पास अब जाते हो आप, तो जो आपको चीज व्यथित कर रही है आप पहले वो कहें। जैसे मेरे पास एक कल डेंगू का बच्चा आया, अब उसका फादर बार बार कहे मेरे तो एक ही बच्चा है, और बार बार वो मतलब बच्चे के सामने ही बोले जा रहे थे। तो मतलब उन्हें बहुत डर लग रहा था। मैंने कहा भाई ठीक है, हो जाएगा, मैं गारंटी देके तो इलाज नहीं कर सकता हूँ, बट ठीक हो जाएगा, मुझे ऐसा लगा तो ठीक हो जाएगा, इतना बीमार नहीं है। फिर भी वो बोले जा रहे थे तो मुझे थोड़ा गुस्सा आया। मैंने उन्हें थोड़ा सा कई बार डॉक्टर बोला है ना, इरिटेट होकर बोला। तो फिर वो बोले अपने मन की बात, बोले जी अब इसके चाचा की डेंगू से डेथ हो गई या पिछले साल हो गई। तो वो भय जो था उन्हें, वो एंजाइटी, वो डर, वो परेशान कर रहा था। तो आप अपने डॉक्टर के पास जाओ, अपना डर बोलो कि भाई मुझे ये लग रहा है कि इसकी जो मामा का लड़का था उसके खांसी के साथ निमोनिया बिगड़ गया और डबल निमोनिया हो गया और वो खत्म हो गया है, उसे वेंटिलेट करना पड़ा, ये क्या हो। अगर आप इस तरह से अपने डॉक्टर से अपनी चिंता का निवारण, टेक्निकल रीजंस की वजह से हम बीच में ऑफलाइन हो गए थे, फिर से हम ऑनलाइन हैं आपके साथ और आप देख रहे हैं साइको सॉल्यूशन विद डॉक्टर अनुज रस्तोगी, डॉक्टर कशिका जैन। सर आपसे चाहूंगी कि जो हम बात कर रहे थे आप उसको कंटिन्यू करें। देखिए मैं ये कहना चाह रहा था कि जैसे जब पेरेंट्स हम पे आते हैं तो वो हमारी नॉलेज नहीं लेना चाहते जी, उन्हें अपनी इतना सब कुछ पूछना होता है कि, और वो भी नॉन स्पेसिफिक बहुत। जैसे मैं अगर किसी माँ से कहूंगा कि उसको सब कुछ खाने को दे दो, जो बच्चा खा रहा है उसे खाने दो, जो भी खा रहा है, फिर वो पूछेंगे इसे दही दे दूं? मैंने कहा सब कुछ में दही भी आती है, आप दे दीजिए। फिर थोड़ी देर को आप रुके तो आप कुछ बताना चाहते हो बिकॉज यू वांट टू शेयर योर नॉलेज जो बच्चे के हित में अच्छी है, बट वो आपको करने नहीं देंगे। वो फिर पूछेंगे अच्छा केला भी दे दूं? केले से तो ठंड हो जाती है। एंड दैट इज हाउ दे ब्रेक योर थॉट प्रोसेस। जो आपसे उन्हें मिलना चाहिए, जो एक अच्छी इनपुट जो उन्हें समझनी चाहिए, वो समझा ही नहीं पाते बिकॉज वो अपने ही उलझनों में, अपने विचारों की उलझनों में उलझे रहते हैं। मैं इसमें कशिका जी से जानना चाहूंगा कि ऐसी सिचुएशन में एज ए डॉक्टर मुझे कैसे उनकी हेल्प करनी चाहिए, उन्हें कैसे समझाऊं, भाई मुझे भी सुन लो। देखिए क्या है कि कोई भी बीमारी हो, चाहे वो छोटी सी कफ एंड कोल्ड हो या छोटे बच्चे को या किसी को भी हो, आपकी उस टाइम की साइकी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप क्या सोचते हो? सबसे पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि जो भी फिजिकल डिस्कम्फर्ट आपको या आपके बच्चे का हो रहा है, यानी कि बॉडी में कुछ टॉक्सिन्स ऐसे इकट्ठे हो गए हैं जो अपना एक तरीका है बॉडी का उनको बाहर निकालने का। तो जैसे कफ के जरिए या कोल्ड के जरिए, लूज मोशंस के जरिए और फीवर के जरिए बॉडी ना अपने आप को क्लीन करती है। ये सारे वो सिम्टम्स होते हैं जिससे वो बता रही होती है कि अंदर कुछ अनहेल्दी चल रहा है। तो इसमें आपका पेशेंस रखना बहुत जरूरी है। जनरली मदर्स जो है ना बहुत पैनिक हो जाती है। वो जैसे सर ने बताया कि इस तरीके के बहुत सारे इलॉजिकल से क्वेश्चंस पूछकर अपने डॉक्टर को भी कई बार बिल्कुल
थॉट प्रोसेस उनका ब्रेक कर देती है और खुद भी इतना पैनिक होकर ना एक्सपेरिमेंटल हो जाती है। मतलब डॉक्टर की दवाई भी लेकर आ गई, पड़ोस के नुस्खे भी हो लिए, सारा चल रहा होता है। अब आप क्या हो रहे हैं, एक ट्रीटमेंट को अच्छे से फॉलो करो, आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। और माइंड मेकअप करके चलो कि अगर कोई भी इसको कफ कोल्ड हुआ है तो इट विल टेक एटलीस्ट 3 to 5 days एंड मे बी मोर देन दैट। अब आप सोच रहे हो कि एक डॉक्टर ने ऐसे लिख दिया है और मैंने चम्मच डाला मुंह में और बच्चे की खांसी वासी सब फर्स्ट क्लास, ऐसा कभी आपकी बॉडी नहीं करेगी। बिकॉज आपकी बॉडी जो है वो एक यूनिक मशीनरी है, उसको इतना वाइज है, उसे सब पता है कि कैसे रिपेयरिंग करनी है। जो भी दवाई आपको दी जा रही है वो सब दिया जा रहा है, वो ऐसा नहीं कि कुछ काम नहीं करेगी, बट वो किस स्पीड से आपकी बॉडी में काम करेगी वो बॉडी खुद डिसाइड करेगी। ठीक है, जैसे छोटे बच्चों का इम्यूनिटी इतना स्ट्रांग नहीं होता है तो वो क्या है अपनी एक स्पीड से काम करेगी। ऐसा नहीं कि आप डबल डोज कर दोगे या आप डॉक्टर बदलते रहोगे या आप पैनिक हो जाओगे तो जल्दी आपका बच्चा ठीक हो जाएगा, बल्कि आप जल्दबाजी में ऐसी साइकी रखने की वजह से आप उसका नुकसान जरूर कर दोगे। तो सारे बिलीव्स जो आपके अपने आप को जो डॉक्टर, हर इंडिया में एक्चुअली हर आदमी डॉक्टर है, प्रॉब्लम तो ये है, ठीक है ना। सो वो आपको खुद का डॉक्टर नहीं बनना है जब तक कि आप ऊपर से दादी नानी के नुस्खे दादी नानी के मैं नुस्खे बिल्कुल नहीं नकारूंगी कि ऐसा नहीं है कि वो कुछ नहीं जानती, वो बहुत कुछ जानती है। लेकिन आप एक बार में ना एक चीज को विश्वास से फॉलो करो ना। आप पता चला कि 10 तरीके के अपनाए, क्योंकि दादी ने कुछ सलाह दी, नानी ने कुछ सलाह दी, पड़ोसी की आंटी ने कुछ सलाह दी, आपने इंटरनेट पे कुछ और पढ़ा। अब क्या है, सारी सलाह बढ़िया हो सकती है, मैं ये नहीं कह रही हूँ, लेकिन सारी सलाह एक साथ थोड़ा ना होंगी ना। और फिर आपने डॉक्टर को भी दिखा रखा है तो कोशिश ये कीजिए कि अपने डॉक्टर की बात को फॉलो करें उसमें। और अगर देसी इलाज पे है तो फिर देसी इलाज पे टिके रहे, दोनों में ही अपना एक टाइम लगेगा। बहुत सारी चीजें एक साथ मिक्स ना करें। तो दादी नानी के नुस्खे पूरे गलत नहीं होते, कुछ चीजों में उनके बहुत बढ़िया भी होते थे, लेकिन अब अवेयरनेस बढ़ गई है। अब डॉक्टर बहुत इजी वे जो है फैसिलिटीज बढ़ गई हैं। और आप जबकि रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, आप पैनिक हो रहे हैं, डॉक्टर साहब मेरा एक ही बच्चा है, अरे मेरा सीधा सा सवाल है अगर आपके 2 होते तो एक खो देते क्या आप? नहीं ना। तो ये तो एक्सप्रेशन ही आपका बिल्कुल गलत है कि मेरा एक ही बच्चा है, या किसी भी तरीके के फियर्स में आ रहे हैं। तो आप खुद जितना पैनिक होगे उतना ज्यादा बच्चे का आप नुकसान करोगे। तो उस टाइम थोड़ा काम रहे, पॉजिटिव रहे एंड माइंड सेट करें कि कुछ दिन तो लगेंगे, बच्चे को खांसने दे उसे, उसको अगर किसी भी तरीके का और कोई डिस्कम्फर्ट हो रहा है तो हो गई, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। पेशेंस बहुत मायने रखता है। जितना पॉजिटिवली उसको ट्रीट करेंगे या पॉजिटिव माइंडसेट से उसको देंगे, बिकॉज इसके पीछे ना मैं थोड़ा सा एक आपको ना और डीप लेवल पर ले जाना चाहती हूँ कि आप किसी भी चीज को किस बिलीफ सिस्टम से फॉलो करते हैं। और आप कोई भी बच्चे को कुछ भी फीड कर रहे हो, चाहे वो सॉलिड फॉर्म में लिक्विड फॉर्म में, उस वक्त आप किस तरीके के थॉट प्रोसेस को रखते हो, वो सारा ना वो चीज याद कर लेती है। मतलब हमारी बॉडी में जो 5 एलिमेंट्स हैं तो उसमें जो वाटर एलिमेंट है 72%, उसकी बड़ी जबरदस्त याददाश्त होती है, वो एक लिक्विड कंप्यूटर की तरह होता है। तो आप किस तरीके से किस बिलीफ के साथ उसको दे रहे हो, वो उसी हिसाब से आपकी बॉडी में जाकर प्रतिक्रिया करता है, आपकी बॉडी में या आपके बच्चे की। तो है तो अपनी पॉजिटिव साइकी को पॉजिटिव रखें, पेशेंस रखें एंड इम्पोर्टेंटली अपने डॉक्टर की बात सुने, उनका थॉट प्रोसेस किसी भी तरीके से ब्रेक ना करें, क्योंकि वो आपके हित की बात बता रहे हैं। इसमें 1-2 चीजें और ऐड करूंगा मैं, जब हम इस बारे में बात कर रहे हैं। देखिए, अपने डॉक्टर पे जब भी जाएं, पहले तो वायरल इन्फेक्शन क्या है इसकी अवेयरनेस करें। जो आपके डॉक्टर आपको समझाना चाह रहे हैं बीच में ना बोलें और उसको सुने पूरा। अगर उसके बाद आपकी कोई क्वेरी रह जाती तो फिर पूछ लें, और वार्निंग सिम्टम जरूर पूछें बीमारी के। जैसे खासकर आपका बच्चा 6 महीने से नीचे का और खांस रहा है और आप बहुत परेशान हो, तो आप ये जरूर ध्यान रखो कि अगर उसको तेज सांस ले रहा है, क्योंकि आपको पहचान नहीं है सीरियस बच्चे की कि सीरियस कब है और ये नॉन सीरियस है, और आप 24 घंटे उसे देख रहे हो और वो धीरे धीरे डिटोरिएट होता, तो आपको बिल्कुल नहीं पता चलेगा ये खराब हो गया। तो आप ये देखें उसके यहाँ पसलियों में कोई गड्ढे तो नहीं पड़ रहे। दूसरा, वो दूध अपनी रिक्वायरमेंट का कम से कम 80% पी रहा है या नहीं पी रहा। जैसे एक छोटे बच्चे को 7 से 8 बार 24 घंटे में यूरिन करना चाहिए, कहीं उसको यूरिन कम तो नहीं हो रहा। अगर वो दूध कम पी रहा है, यूरिन कम कर रहा है, सुस्त हो रहा है, तो तुरंत आप पास के हॉस्पिटल में इमरजेंसी में लेके जाए, उसमें रिस्क ना लें। और अगर आप इन सब चीजों को ब्लंट कर देंगे, खूब सारे कफ सिरप पिला देंगे, ब्रांडी पिला देंगे, तो बच्चा अब चेतना में चला जाएगा, सो जाएगा, और आपको जो सिग्नल्स मिलने चाहिए आप सोचेंगे ये सही हो रहा है और बच्चा आपका खराब हो सकता है, उसकी कंडीशन और ज्यादा खराब हो जाएगी। तो आप ये जो भी चीजें नशा करती हैं वो बच्चे को ऐसे ब्लाइंडली ना दें। आप किसी अपने जो भी आपके बच्चों के डॉक्टर हैं उन्हें रेगुलर टच में रहें, उन्हें दिखाएं। और कई बार हम बच्चे के डॉक्टरों को बच्चे को एक ही बीमारी में 2-2, 3-3 बार देखना पड़ता है, क्योंकि हमें भी लगता है कि बच्चा 3 दिन बाद खराब ना हो जाए। तो इसलिए अगर खांसी बुखार जुकाम से बच्चे आते हैं तो हम अक्सर उन्हें 2-2, 3-3 दिन में बुलाते हैं, बिकॉज देयर इज नो
ट्रीटमेंट जो आपने एकदम बड़ों की तरह लिख दिया कि चलो 5 दिन ये कर लो और 10 दिन ये कर लो, ऐसा नहीं होता है। उन्हें बार बार देखना भी होता है, चेकअप उनका बहुत जरूरी होता है। और मिनिमम दवाई दें, दवाई कम देने से बच्चा ज्यादा अच्छा रहेगा। तो पेरेंट्स, आई होप कि हमारा ये प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आया होगा, और आज के हमारे प्रोग्राम में सर ने और मैम ने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी है जिससे आप अपने बच्चे की सेहत का ख्याल रख सकते हैं। सर और मैम तो आपको बता ही चुके हैं, मैं भी एक बार कहना चाहूंगी कि पैनिक ना हो, जो आपके डॉक्टर ने आपको बताया है उसको फॉलो करें और डॉक्टर की बात भी जरूर सुने। तो आज के हमारे इस एपिसोड में इतना ही। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच मैम। नेक्स्ट एपिसोड में हम फिर मिलेंगे किसी और टॉपिक के साथ। टिल देन यू टेक केयर एंड कीप वॉचिंग साइको सॉल्यूशन विद डॉक्टर अनुज रस्तोगी एंड डॉक्टर कशिका जैन। बाय बाय।